एक माउंटेन हाइकर ने अपने फ़ोन से सिर्फ हवा की रिकॉर्डिंग की, लेकिन जब घर आकर उस रिकॉर्डिंग को स्लो करके सुना तो उसमें एक आवाज़ सुनाई दी। ये ज़ारा उसी हाइकर की दोस्त थी जो उस ट्रिप में मिसिंग हो गई थी। किसी ने उसकी बॉडी नहीं देखी, सिर्फ ये आवाज़ मिली और तब से हर बारिश के बाद ये नाम हवा में सुनाई देता है। अगर आपको यकीन नहीं आ रहा तो इस वीडियो को स्लो करके देख सकते हो।